रही है बहुत ज़ोरों की बारिश, जिसकी वजह से हो गई हमारी फ़्लाइट डिले। और आप देख सकते हैं ये है कुछ बारिश का माहौल। थोड़ा सा लॉक्ड ही है ये दरवाज़ा, मैं आपको ऐसे दिखाती हूँ। सो बहुत ज़ोर की बारिश हो रही है, जिसकी वजह से फ़्लाइट डिले हो चुकी है और 1 आवर पूरा वेट करना है। सो आई डोंट नो व्हाट टू डू एंड बहुत ज़्यादा बोरिंग हो रहा है। सो आई एम जस्ट वेटिंग एंड लेट्स सी कब इन्फॉर्मेशन आती है। अभी तो डिस्प्ले में भी नहीं आया अभी तक।